सो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। और आज हम लोग रिएक्शन देंगे इस वीडियो पे। रिएक्शन क्यों दे रहे हैं? क्योंकि यार इस इंसान ने पीसी बिल्ड करने का तरीका बताया है और ये वीडियो जो है बड़ा ही अजीबोगरीब वीडियो है। कभी कभी मैं सोचता हूँ ऐसे चैनल पे, वैसे चैनल तो अच्छा है, ऐसे वीडियो पे इतने व्यूज़ आते हैं, इतने लाइक डिसलाइक आते हैं। देखिए सब कुछ डिसेबल कर रखा है, कमेंट्स डिसेबल हैं, लाइक डिसलाइक डिसेबल हैं। मतलब आप समझ सकते हैं दाल में कुछ काला है। तो दाल में क्या काला है, चलिए देखते हैं इस वीडियो को। So a few years ago, TC, or managing editor, built a gaming desktop, but it's kind of out of date and it's definitely not going to hold up for Battlefield 5. So let's build a new one. You can build a gaming desktop for around $1,000, but I want to go all out, so I spent around $2,000. PC like this is going to be able to play most games at ultra settings. So what do you need to build a desktop? Well, of course, first you need a table. Preferably not metal. If it's going to be metal, have an anti-static working surface layered on top of it. तो अभी तक तो सब कुछ ठीक जा रहा है, मुझे कुछ ऐसा लगा नहीं कि यहाँ पे कुछ अजीबोगरीब हुआ है। A thermal paste applicator, an Allen wrench, some tweezers to tighten up the wires, a Swiss Army knife which hopefully has a Phillips head screwdriver in it, and last but not least, an anti-static bracelet which is to protect you and the parts. These are the parts you're going to need, but more importantly... एक मिनट, ये वायरलेस वाला एंटी स्टैटिक ब्रेसलेट इस्तेमाल कर रहा है। अरे मैं आपको एक चीज़ बताऊं, ये जो वायरलेस वाले एंटी स्टैटिक ब्रेसलेट्स होते हैं ये स्कैम है। स्कैम मतलब आप समझते हैं, एंटी स्टैटिक चार्ज को एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र होने के लिए मीडियम चाहिए होता है। मीडियम यानी कि माध्यम। जैसे आप किसी चीज़ को टच करेंगे तो आप और उसके बीच में एक कनेक्शन है, यानी कि आप मीडियम का काम कर रहे हैं। वो कोई वेव नहीं है जो बिना मीडियम के चला जाएगा। तो ये जो एंटी स्टैटिक बैंड है ये कुछ नहीं करता, ये किसी चीज़ को प्रोटेक्ट नहीं करता और ये ऑनलाइन बिकता भी है। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि ऐसा वायरलेस एंटी स्टैटिक बैंड आप देखें जिसमें तार नहीं होता है, जिस तार को कहीं किसी मतलब एलिमेंट से कनेक्ट नहीं किया जाता, तो वो उल्लू बनाने का तरीका है, लोगों को बेवकूफ़ बनाने का तरीका। और इसने वैसे ही एक एंटी स्टैटिक बैंड जो है वो उठा के पहन लिया। हमारे जैसे प्रोफेशनल लोग, प्रोफेशनल नहीं कहूँगा अपने आप को, लेकिन हाँ इतना जानकार हूँ कि इतना पता है मुझे कि ये एक स्कैम होता है। आपको दिखाता हूँ, बिकते भी हैं। अरे नेट जल्दी खुलो यार। तो यहाँ पे जो है खुलने वाले हैं, ये देखिए। और इसके ऊपर ई ब्लॉग ने एक वीडियो भी बनाया है, जिस वीडियो को मैंने बहुत पहले देखा भी था। देख सकते हैं आप, ये थोड़ा पर्पल कलर में आ रहा है। तो ये जो एंटी स्टैटिक बैंड्स होते हैं ये कुछ नहीं करते हैं। अगर आप ये सोचिए, बिना मीडियम के एंटी स्टैटिक जो चार्ज है वो अगर रिलीज़ हो सकता है तो वो तो किसी पार्ट में जा भी तो सकता है, उसको डैमेज भी तो कर सकता है। तो यानी कि आपके बिना छुए ही सब कुछ डैमेज हो जाएगा। 10 लोग अगर कहीं खड़े हैं तो उनके खड़े होने से ही कंप्यूटर डैमेज हो जाएगा, उनकी बॉडी का ESD चार्ज चला जाएगा। तो ये जो है ये सिर्फ एक स्कैम है, और ये स्कैम वाला, ये उल्लू बनाने वाला बैंड ही इसने अपने हाथ में पहन लिया। तो चलिए वीडियो को आगे देखते हैं। लेकिन ये भी कोई बड़ी डील नहीं, बहुत सारे लोगों को जानकारी नहीं होती इस चीज़ की। आगे देखते हैं। Before we get there, we need to understand what these parts are doing and how they interact with one another. To better understand the parts that make up a desktop, let's try to understand them individually. The processor is like the computer's brain, a base of calculations that control everything the computer does. The motherboard is like the foundation, serving as a main structure for all other parts to be added to. It also allows the other parts to communicate with one another, which also makes it kind of like a nervous system. Graphics cards are responsible for rendering and processing visuals into what you see on screen. Our PC's power supply is of course channeling electricity, in that it adjusts and provides the right amount of energy to keep it running. Last but not least, RAM, or random access memory, and your hard drive are good examples of short-term and long-term memory, respectively. If you want to better understand what kind of computer to build, then first figure out what you want to use it for. A gamer might care more about a graphics card than, say, a video editor who might want extra RAM to assist with editing large files. If you're building a budget build for video streaming, say under $1,000, you want to focus on parts, like a Core i5 or Core i3 processor, that require less energy. They'll be less powerful, but then you'll be able to scale back the cost of several other parts. And if you need help choosing the right parts for your build, there are sites like PCPartPicker.com that help show presets for which parts fit together,
which sort of part conflicts you might have, and where to find deals on new parts. We have a lot of boxes and a lot of PC parts, so it's best you unbox them, isolate the parts that you really need, place items into the case, and make sure that they all fit, and then start working. तो अभी तक तो सब कुछ ठीक जा रहा सिवाय उसके जो उसने एंटी स्टैटिक बैंड पहना था। कुछ लोग एंटी स्टैटिक भी बोलते हैं जैसा इसने बोला था, तो मैं तो एंटी स्टैटिक ही बोलता हूँ उसको। And now we're really going to start building by adding the motherboard in. Some notes about installing motherboards: they're really delicate, you should be really careful with them. And screw in with confidence, but also don't screw in too hard, otherwise you could crack the board. ये बात इसने बिल्कुल सही कही। ये चीज़ मैं रिकमेंड करूँगा आप सभी को कि अगर कभी भी मदरबोर्ड आप लगा रहे हैं तो उसको बहुत कस के टाइट मत करिएगा। आप अपनी साइकिल का कोई पेच वगैरह नहीं टाइट कर रहे हैं जो आपको एकदम टाइट रखना है, बस इतना हो कि वो हिले डुले नहीं। ज़्यादा टाइट कर देंगे तो आपको पता होना चाहिए मदरबोर्ड सिलिकॉन का है, उसमें क्रैक आ जाएगा, तो आपको ज़ोर लगाने की ज़रूरत नहीं है अगर आप कभी भी खुद पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो इसकी इस बात से मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ और ये बात बिल्कुल सही है। I chose Asus's Z370 motherboard for two main reasons. One, it has built-in Wi-Fi and Bluetooth, and also it has support for NVMe SSDs, meaning you can get really fast SSDs that are really easy to install. Pay close attention to the brace that goes at the back of the computer. You always have to make sure that you really hammer it in because... नहीं, क्या? Hammered in? That goes at the back of the computer. You always have to make sure that you... मुझे कुछ हैमर जैसा सुनाई दिया कि इसको हैमर इट इन। अब इससे क्या इसका मतलब हथौड़ा है या इसने बस ऐसे ही शब्द को इस्तेमाल किया कि कस के ठोक दो उसको। really hammer it in because अगर यहाँ पे इससे इसका मतलब हथौड़ा है कि हथौड़े से मार के ठोको, तो ये चीज़ तो बहुत ही गलत है, इसकी ज़रूरत नहीं है। हो सकता है ये बस हैमर वर्ड का इस्तेमाल इसको समझाने के लिए कर रहा हो कि आपको बस इसको कस के ठोक देना है। Pay close attention to the brace that goes at the back of the computer. You always have to make sure that you really hammer it in because there's no screw. It really just has to go outside of the case and clasp. तो हैमर से इसका मतलब यहाँ पे बस ये था कि आप इसको ठोक दीजिए, इसका मतलब ये नहीं था कि हथौड़ा लेके आइए और फिर ठोकिए कस के। लेकिन जब मैंने इसमें यहाँ पे हैमर शब्द पढ़ा तो मुझे ये ऐसा लगा कि ये हथौड़े से ठोकने की बात कर रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। Onto the frame. And this is very important because otherwise you can't align the motherboard correctly with the holes. We're just going to start installing all 8 screws. So next we're going to install the RAM on the motherboard. I chose Corsair's 16GB Vengeance LED RAM for two main reasons. One, it has LEDs and we do like lights in our gaming desktops. Secondly, it's pretty fast RAM. It's 2666 megahertz, I believe. So it's pretty fast and this motherboard supports that speed, which is most important. तो पहली बात तो रैम जो है वो एक डिसेंट रैम है, कोई बहुत फास्ट रैम नहीं है। लेकिन चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें हम कोई ऐसा इतना ज़्यादा क्रिटिसाइज़ नहीं करेंगे किसी चीज़ को। Open the slots first and just aligning the stick with the middle of the strip, not with the end, and just lining that up with the logo. So once you hear that solid clasp and you don't see the gold connectors on the side anymore, that's when you know the RAM is in. Step 3, we're going to install the hard drive, or in this case, the NVMe SSD. I chose this format of solid state drive so that I could input it into the motherboard without having to worry about extra wires or putting it in a separate part of the case and just getting really messy. This is from Kingston, and it's 480 gigabytes, so it's not a lot, but you can always upgrade this and swap it out, and it's only held down by one screw and the latch, so it's really simple and really straightforward. Speed for gaming is important when it comes to a hard drive. You want files to write quickly and you want games to load quickly, so that's why it's best if you use an SSD. अब यहाँ पे मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा आप लोगों से। इसने ये कहा कि गेम्स के लिए स्पीड ज़रूरी है। वैसे अगर बात की जाए बजट सेगमेंट पे, मैं इसको यहाँ पे क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा हूँ। मैं बस ये कहूँगा कि गेम्स के लिए ज़्यादा ज़रूरी होते हैं ग्राफिक्स। बजट सेगमेंट में एक अपना ओपिनियन दे रहा हूँ, फिर से कह रहा हूँ, इसको क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा हूँ मैं। अगर बात आती है स्पीड की, तो स्पीड जो है गेम के लोडिंग टाइम को कम कर देती है। जैसे आप जब किसी स्टेज पे जाते हैं तो वो एक बार बन के आता है जो धीरे धीरे फुल होता है, उसको वो कम कर देती है। उससे और कोई फ़ायदा नहीं होता है SSD का यूज़ करने में। अगर आप सोचेंगे कि लैग दूर हो जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। गेम्स के लिए अगर कोई चीज़ स्पीड बढ़ाती है तो वो है आपकी रैम और आपकी VRAM और आपका ग्राफिक्स कार्ड और प्रोसेसर। रैम जो हार्ड ड्राइव है, हार्ड ड्राइव जब वो गेम लोड होता है,
जब उसकी कोई फाइल रैम में ट्रांसफ़र होती है तो उस स्पीड को जो है वो बढ़ा देती है, अगर एक फ़ास्ट हार्ड ड्राइव है जैसे SSD आप यूज़ कर रहे हैं तो। अदरवाइज़ इसका कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ता है गेम्स में, ऐसा मेरा मानना है। Okay, so step 4, we're going to install the graphics card. I chose PNY's GTX 1080, which is overclocked. And so it's a pretty easy installation. You're just going to find the gold connectors. And you're going to line this bracket with the back end. हाँ, तो मैंने एक चीज़ ये देखी कि इसने जो है रैम जहाँ तक ड्यूल चैनल पे नहीं लगाई है, बल्कि इसने जो है पीछे की तरफ लगाई है। मुझे नहीं पता, इसका शायद जो क्या कहते हैं फ़ैन हो, अगर बड़ा हो तो फिर इसको रैम लगाने में दिक्कत भी हो सकती है, तो हो सकता है कुछ रीज़न हो। Bracket with the back end bracket of your PC case. Now, which lane you choose depends entirely on what other parts you're going to put in the system. I'm just going to pick the top one because the SSD is at the bottom and I don't want to cover it. तो ये इसने बिल्कुल बेवकूफ़ों वाली बात करी अभी, बिल्कुल ही बेवकूफ़ों वाली, कि आप कोई भी जो है वो क्या कहते हैं PCI एक्सप्रेस लेन चूज़ करिए, डिपेंड करता है कि आपके पार्ट्स कहाँ पे लगे हैं। देखिए, PCI एक्सप्रेस लेन हमेशा सबसे पहली वाली चूज़ की जाती है ग्राफिक्स कार्ड के लिए। वो इसलिए क्योंकि वो होती है X16 लेन। X16 लेन यानी कि उसके अंदर 16 कनेक्शन होते हैं, और उसके बाद जो दूसरी लेन होती है हो सकता है वो X8 लेन हो या फिर X4 लेन हो, डिपेंड करता है कि आपका मदरबोर्ड कैसा है। अगर 3 उसमें PCI एक्सप्रेस के स्लॉट दिए हैं तो हो सकता है पहली वाली लेन 16 हो, दूसरी वाली लेन X8 हो और तीसरी वाली X4 हो। तो जो X4 होगी उस पर आपका ग्राफिक कार्ड बहुत ही स्लो चलेगा, X8 पे फास्ट चलेगा और X16 पे आपका ग्राफिक कार्ड पूरा अपनी पीक पे चलेगा जितना वो चल सकता है। तो अगर आप अपने ग्राफिक्स कार्ड को X8 लेन पे लगा देंगे जो कि सेकंड PCI एक्सप्रेस स्लॉट होता है, तो आपके ग्राफिक्स कार्ड की जो परफॉर्मेंस है वो गिर जाएगी, वो 50% गिर जाएगी, क्योंकि आप 16 से सीधा 8 पे आ गए, और उसके बाद उसका 50% शायद तब गिर जाए जब आप X4 पे आ जाएं। तो ग्राफिक्स कार्ड को हमेशा पहली लेन पे लगाया जाता है, और बहुत सारे लोग PC बिल्ड करते समय ऐसी गलती कर देते हैं कि वो पहली लेन पे कुछ और लगा देते हैं, अपना साउंड कार्ड लगा देते हैं, जबकि साउंड कार्ड को 4 लेन्स की ज़रूरत होती है, और 8 लेन्स पे अपने ग्राफिक्स कार्ड को लगा देते हैं या और नीचे लगा देते हैं। तो अपने साउंड कार्ड को आप लगाइए 4 लेन्स पे अगर आप म्यूज़िक कंपोज़र वगैरह, और ग्राफिक्स कार्ड को 16 लेन्स पे लगाइए। कैसे पता करें कौन सी 4 लेन कौन सी 8 लेन? सबसे पहली वाली 16 होती है। PCI स्लॉट जो होता है जिसमें ग्राफिक कार्ड लगता है, हमेशा जो सबसे ऊपर होगी, जो सबसे पहली होगी वो 16 ही होगी। उसके बाद जो है अगर 2 हैं तो हो सकता है दूसरी वाली 4 हो या फिर 8 हो, डिपेंड करता है मदरबोर्ड के आर्किटेक्चर पे। और अगर 3 हैं तो हो सकता है नीचे वाली दोनों ही 4 हो, या हो सकता है 8 और 4 हो। ये चीज़ डिपेंड करती है मदरबोर्ड के आर्किटेक्चर पे, लेकिन पहली वाली हमेशा 16 होती है। Just think it looks nice. Click down. Take your remaining brackets and just put them in the spots that you haven't used. You don't have to screw these in. They get bolted down by the back end bracket. And your GPU is installed. Power supply time. I chose Corsair's 850 watt power supply because I need enough headroom for ray tracing GPUs when they come out, and I don't want to have to upgrade it again. So all you have to do is take the brick and तो पावर सप्लाई इसने एक बढ़िया इस्तेमाल करी है। मैं ज़्यादातर पावर सप्लाई की बात करता हूँ, और पावर सप्लाई इसने बढ़िया हाई क्वालिटी की इस्तेमाल करी है, और जो है ज़्यादा वाटेज की भी इस्तेमाल करी है। मेरे ख्याल से वाटेज इसने इतना ज़्यादा लिया है जितने ज़्यादा कि इसको ज़रूरत भी नहीं थी, लेकिन ये कोई क्रिटिसाइज़ करने वाली बात नहीं है, कोई कमी निकालने वाली बात नहीं। तो पावर सप्लाई अच्छी इस्तेमाल करी है, ज़्यादा वाटेज की इस्तेमाल करी है। And make sure that you align it with these little insulating pads so that the power supply doesn't short circuit and come into contact with the rest of the system. नहीं, ये कौन सी बात हुई कि यहाँ पे पावर सप्लाई रखो वरना वो जो है शॉर्ट सर्किट कर देगी? सुनिए ज़रा आप These little insulating pads so that the power supply doesn't short circuit and come into contact with the rest of the system. अरे मेरे ख्याल से पावर सप्लाई को अगर आप डायरेक्ट मेटल पे भी रख देंगे तो भी वो शॉर्ट सर्किट नहीं करेगी। पावर सप्लाई अगर इस तरीके से डिज़ाइन हो कि किसी भी मेटल पे छू के शॉर्ट सर्किट अगर हो जाए तो इसका मतलब पावर सप्लाई अंदर से ही शॉर्ट सर्किट है, तभी तो दूसरे मेटल के टच करने पे शॉर्ट सर्किट हो रही है। पावर सप्लाई की चैसी में अगर करंट आ रहा है, उसके केस में अगर करंट आ रहा है, तो उसका मतलब ये है कि अंदर ही से उसके वायर शॉर्ट हैं, यानी कि पावर सप्लाई में ऑलरेडी प्रॉब्लम है। तभी तो पावर सप्लाई को अगर आप किसी मेटल के सरफेस पर रख रहे हैं तभी तो उसमें करंट आ रहा है। तो ये चीज़ तो बिल्कुल बेवकूफ़ों वाली है, और
ये बात सही है कि उसमें इंसोलेशन वो बने हुए हैं, पैड बने हुए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपकी पावर सप्लाई पे शॉर्ट सर्किट हो जाएगा अगर वो उस पर सही से प्रॉपर तरीके से नहीं रखी होगी। So just take it in, slide it in nice and easy until you have a अब snug. ये देखिए लौंडा उल्टी पावर सप्लाई लगा रहा है। फ़ैन को इधर रखना चाहिए था, फ़ैन को घुसेड़ दिया मदरबोर्ड की तरफ। मदरबोर्ड को गर्म करो बेटा तुम। फ़ैन जो है, फ़ैन इधर की तरफ होना चाहिए था, क्योंकि ये केस मेरे ख्याल से वो वाला है जिसमें साइड में पावर सप्लाई लगती है, ऊपर नहीं लगती है। तो फैन यहाँ पे इतनी जगह खाली होगी, तो और पीछे मुझे जगह दिख भी नहीं रही जहाँ से फ़ैन जो है एयर वगैरह कंज्यूम कर पाए। तो मतलब पावर सप्लाई चोक कर दी इसने अपनी। Fit and then shift it to the back and make sure it's right up अरे भाई उल्टी पावर सप्लाई लगा रहा है। against the frame. Now you just take the required screws and you tighten and screw in. So next step, we're going to install the CPU cooler. In this case, it's going to go on the top end of the case, and we're just going to have the hose hang out for a little while until we install the processor, which is going to come a little later. Always be sure to try to place it in the system first before you install it, because you can see it takes up a lot of space. But in this case, no pun intended, it fits in perfectly. तो इसने ये कहा कि इसको पहले लगा देना चाहिए, वरना बाद में लगाने से दिक्कत हो सकती है, क्योंकि ये अच्छी खासी स्पेस लेता है। कुछ कंडीशन में इसकी बात सही भी है, वैसे डिपेंड करता है केस के मॉडल पे, बट इसमें भी कुछ क्रिटिसाइज़ करने वाला नहीं है, कुछ ऐसा नहीं जिसके लिए इसको कुछ कहा जाए। And we're going to start screwing it in. And so there's nothing special about this screwing in process. They're just really long screws because they go through the entire frame of the cooler, and they take forever. So next up, cables. Every power supply is going to come with a big bag of Velcro cables. It's kind of daunting at first, so you always have to find the ones that are going to fit. In this case, you need to match those cables with the correct descriptions on the power supply. Next step is we're connecting the power supply to the motherboard with a 24-pin cable. We're just matching that cable from the motherboard, threading it through the back, and attaching the 24-pin header to the power supply so that we can have one of the connections complete. The next few additions will be for the GPU, for any specific ports that the case has, for any lighting that the case has, the CPU cooler, anything else really. We're installing the CPU, the heart of the computer or the brain, depending on how you look at it. So to do this, we're just going to remove the plastic covering that they put on the motherboard. We're just going to take this little plastic part out. We'll just toss that out of here. And now we have an exposed CPU holder, or rather slot, on the motherboard. And we're going to use the CPU applicator. This यार इसकी क्या ज़रूरत थी, मतलब ऐसे ही धर दो डायरेक्ट CPU को, उसमें ट्रायंगल बना रहता, CPU में ट्रायंगल बना रहता। यार ये तो मतलब इसकी ज़रूरत ही क्या है। This is a special little part that not everyone may get, but this motherboard that we got from ASUS definitely does have. It's called a CPU installation tool. It makes it really useful if you want to install a Core i7 hexa-core CPU. Yeah, we've got one, and it's an 8th generation chip, and it's ready to go, and it supports overclocking. So what having this little installer does for you is it's basically a brace that you can apply right to the CPU and light it up with the triangles that you'll see on the bottom left corners. अरे यार जब ट्रायंगल इस्तेमाल ही करने थे तो मदरबोर्ड पे भी तो बना देता, बराबर से रख देते ऐसे ही। And this will make it easier for us to apply it to the motherboard and then apply thermal paste and then apply a CPU cooler on top. And we're just going to carefully lean it down into the system and make sure that everything lines up, and we're going to clasp down on it and we'll be good to go. So we're about to apply thermal paste to the CPU. Every CPU cooler actually comes with a bit of thermal paste already neatly applied in a circle around it, but it's usually not enough. It's good, essentially PC building practice to have a little bit extra and layer it on top of the CPU. तो थर्मल पेस्ट जो है वो कूलर पे पहले से प्री अप्लाइड है, तो ये इसका कहना ये है कि थर्मल पेस्ट आपको जो है एक्स्ट्रा इस्तेमाल करना चाहिए। देखिए सुनिए क्या कहता है ये। Essentially PC building practice to have a little bit extra and layer it on top of the CPU. और ज़रा तरीका देखिए थर्मल पेस्ट लगाने का, मतलब थर्मल पेस्ट की नदियाँ बहाई जा रही बिल्कुल प्रोसेसर के ऊपर। नहीं मतलब थर्मल पेस्ट का सैंडविच बना के रख दिया बिल्कुल। अब देखिए ज़्यादा थर्मल पेस्ट लगाने से होता क्या है,
ज़्यादा पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं, मैं भी ये सोचता था कि ज़्यादा थर्मल पेस्ट लगाने से प्रोसेसर बढ़िया चलेगा। जब मेरी उम्र 15 साल थी और तब मैंने जो है अपने लैपटॉप में ऐसे ही दबा दबा के थर्मल पेस्ट लगाया था। आपने बिल्कुल सही सुना, लैपटॉप को मैंने खोल के लैपटॉप के प्रोसेसर में लगाया था। और वो टाइम ऐसा था कि मेरी उम्र तो 15 साल की थी और मेरे पेरेंट्स सोच रहे थे भैया इसने लैपटॉप आज बर्बाद कर दिया। लेकिन उसी के बाद मैंने उस लैपटॉप को फिर रीबैक कर दिया और वो लैपटॉप अभी तक चल रहा है। हाँ, एक बार वो लैपटॉप मैंने दुकान पे दिया था, उसमें कुछ दिक्कत आ गई थी तो दुकान वाले ने उसकी ऐसी तैसी कर दी थी। लेकिन जब मैंने उसको खोला था तो वो बहुत ही अच्छी कंडीशन में था और खोलने के बाद जब बंद किया तो भी बहुत अच्छी कंडीशन में था। तो लैपटॉप के बारे में फिर कई बात करेंगे। इसको देखते मतलब आप खुद ही देखिए। The final portion is to add the CPU cooler. अच्छा, मैं एक चीज़ और बता दूं जो मैंने नहीं बताई, हाँ, कि थर्मल पेस्ट ज़्यादा लगाने से होता क्या है। देखिए, थर्मल पेस्ट का काम ये होता है कि दो मेटल्स के गैप को फिल करना। थर्मल पेस्ट मतलब एक ऐसा कंपाउंड होता है जो हीट को ट्रांसफ़र करने में मदद करता है। और जो आपके जो मेटल के सरफेस होते हैं वो सरफेस 100% फ्लैट नहीं होते। तो हमें क्या करना पड़ता है, हमें बीच में थोड़ा सा कंपाउंड भरना पड़ता है कि जो गैप है वो गैप दूर हो जाए। लेकिन अगर आप बिल्कुल जैसे आपके बिस्किट के बीच में क्रीम होती है वैसे अगर थर्मल पेस्ट भर देंगे तो आपका प्रोसेसर गर्म होता रहेगा और उसकी जो हीट है वो दूसरे वाले मेटल तक ढंग से पहुंच नहीं पाएगी। इससे क्या होगा कि आपका प्रोसेसर बहुत ज़्यादा हीट होगा। तो ये जो है बहुत ही गलत और घटिया तरीका है थर्मल पेस्ट लगाने का, जिससे मैं बिल्कुल डिसएग्री करता हूँ। यार क्या कहूँ मैं अब। To the top end of the processor. So you're going to see that there are 4 brackets, or rather like screws in here with brackets and holders right here. And they're going to keep the cooler raised off the processor, but it's also going to be close enough to actually physically come in contact with it, like basically keep it cool. Take thumb screws like this and just screw them on. So now that our internals are done, we're going to put all the panels back on, which is the top glass, side glass, front glass, and of course the back panel where all this fun stuff is happening. So we fully built the PC, everything... क्या था, एक मिनट, हाँ, This fun stuff is happening. So we fully... कितना घटिया केबल मैनेजमेंट है। नहीं मतलब इतना बढ़िया केस, इतना शानदार केस लेके आया और उसमें ऐसे रद्दी की तरह केबलें बह रही हैं। built the PC, everything's put together, and we got to the post screen. So what's next? Well, you need a USB flash drive with your Windows installation media on it, and of course a license key. So I plugged that up, installed Windows in a couple of minutes, installed a bunch of drivers, and now we have a fully functioning gaming PC ready to run some games. Right now I've got Arma 3 running at maximum settings, native resolution, which is 1080p HD. And it's running pretty smoothly. Like, I'm averaging 70 and 80 FPS, and this is normally like a very intensive game to run. And it's still doing a pretty good job. So right now I'm playing League of Legends. It's one of my favorite games. I'm actually playing against a bot, and I'm distracted, so I'm not actually doing so well. But otherwise, like, this is pretty much what you would see me do on a gaming computer. Test stuff out, and hopefully have really high frame rates like I am right now. I'm averaging 120 FPS, and that's only because I've actually locked the game to that frame rate, because I can get around 300 FPS playing League on maximum settings, which is a little bit absurd, and you don't really need that, so I locked it. Building a gaming desktop has been a great experience. I'm able to max out a lot of my favorite titles, and I'll be able to play a lot of upcoming titles like Battlefield 5 and Cyberpunk 2077 without worrying too much about the parts I have. When ray tracing GPUs come out, for example, I'll be able to upgrade without having to buy a completely new system. And if I have a problem down the line, I can always just swap out a part and have it serviced rather than losing my whole computer. And of course now we also have a computer to test and benchmark games here at The Verge. तो चैनल को देखते हैं ज़रा, 2.1 मिलियन सब्सक्राइबर हैं इसके। तो मैं Thanks for watching. Let me know if you've built a computer before yourself, or how you would spend $2,000 on your own build. I'm really interested in seeing what's... सही बताऊँ ना, मेरे पास $2,000 होते अगर पीसी बिल्ड करने के लिए, तो यार इससे बहुत अच्छा पीसी बिल्ड करके दिखाता मैं। और यार मतलब कितने लोगों ने देखा यार इस वीडियो को यार, मतलब सही में यार, मेरा काश मेरे वीडियो पे इतने व्यूज़ होते यार, सही बता रहा हूँ। सब्सक्राइबर तो देखिए, ये चैनल के बारे में मुझे ज़्यादा तो नहीं पता, बट दूसरे और वीडियोस मैंने देखे तो मैं इतना कह सकता हूँ चैनल ठीक है, बढ़िया अच्छा कंटेंट देता है।
सिर्फ इसका एक जो ये वीडियो है, हाउ वी बिल्ड ए $2000 कस्टम गेमिंग पीसी, ये बड़ा ही कमाल का वीडियो है। इसमें बड़े ही अनबन तरीके से जो है पीसी को बिल्ड किया गया है। और मतलब एक एक कह सकते हैं आप कि एक नूब इंसान जो है वो पीसी बिल्ड कर रहा है और अपने आप को दिखा रहा है कि मैं एक प्रो हूँ और प्रो एडवाइस दे रहा है। मैं इसको क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा हूँ, इसको हो सकता है कि वाकई में ये एक नूब हो और इसको शो पे ले आए हों और कहा हो कि तुम पीसी बिल्ड करके दिखाओ, अब इसमें इसकी क्या गलती हो सकती है, ले आए हों। तो इसका ऑलरेडी काफ़ी लोग मजाक बना चुके हैं इस बंदे का। तो मैंने सोचा कि यार इस वीडियो में ऐसा क्या है कि ज़रा इसको देखा जाए एक बार। तो मैंने देखा और मैंने सोचा कि क्यों ना इस पे जो है रिव्यू भी बनाया जाए इसमें, मतलब अरे क्या कहते हैं इसको, हाँ रिएक्शन वीडियो बनाया जाए। तो मेरा रिएक्शन यार यही है कि यार काश मेरे पास लोग आ जाते मेरा वीडियो देखने, तो उनको ज़्यादा बेटर जानकारी मिल जाती। अब मैं कहूँ क्या, इतना ही कहूँगा कि यार पावर सप्लाई जब उल्टी लगाई थी यार, तो बिल्कुल यार हंसी आने वाली थी मुझे कस के, हालांकि आई नहीं। पावर सप्लाई कम से कम सीधी इतना तो कर ही सकते थे यार कि पावर सप्लाई सीधी लगा देते, उल्टी लगा दी पावर सप्लाई, बिल्कुल मदरबोर्ड के पिछवाड़े में घुसेड़ दी पावर सप्लाई उठा के कि पंखा हवा कहाँ से ले। तो अभी फ़िलहाल मेरे पास कुछ कहने के लिए शब्द नहीं है कि मैं इस पर अपनी टिप्पणी करूं, कुछ अपने कमेंट करूं। अगर आप लोग बताइए कैसा लगा ये वीडियो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो उस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि फ्यूचर में आपको ऐसी वीडियोस, ऐसी तो नहीं रिएक्शन वीडियोस तो नहीं मिलेंगी, पर हाँ कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेंगी और जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगा। तब तक के लिए बाय बाय।